धन धन गुरु अर्जन देव साहब जी महाराज बसंत राग दे विच 1180 अंग ते पावन पवित्र दूसरा शब्द बख्शिश कर रहे हैं। तकनीकी नुक्स होने करके थोड़ी कथा लेट हो रही है। आओ प्यार नाल श्रवण करते हाँ। महाराज बख्शिश करते हैं बसंत महला पंजवा। हटवाणी धन माल हाट कीत जुआरी जुए माह चीत। सो जिमें हटवाणी हुंदा हट्टी वाला दुकानदार बाणिया। सो अपनी हट्टी विच दुकान दे विच धन माल दे इकट्ठे करन विच प्रेम करदा है। दो पैसे इत्थों बच जाण, दो इत्थों बच जाण, फिर मैनू बहुती आमदन होवेगी, इस तरह का उहदा मन हुंदा है। सो अते जुआरी दा चित्र जुआ खेडण विच लग्गिया होया हुंदा। जजे नूं दलैंकड़े होण करके जुआरी जुए माहे चीत कहना है। अमली जीवै अमल खाए त्यों हर जन जीवै हर त्याए। जिवें अमली बंदा अमल खाण वालियां चीज़ां नूं खा के जिउंदा है, इस प्रकार हरी दे सेवक जन हरी नाम नूं त्या के जिउंदे हन। अपना रंग सब को रचै जित प्रभ लाया तित तित लगै रहाओ। महाराज कहिंदे ने सब कोई आपो अपने आनंद विच ही लगे हुए ने। सो जिहड़े जिहड़े पासे वाहिगुरु ने लाया उस उस पासे ही हर कोई लग्या है। वाहिगुरु की जिद नूं रजा हुंदी है विश्राम दे के फरमाउंदे हन। मेघ समय मोर निरतकार चंद देख बिकसै कौलार। जिवें मेघ हुंदा बदलां दे गरजन वेले मोर जिहड़े है वह निरतकार नचदे हन। उदों मोर पैलां पाउण लग जांदे ने। जिवें चंद चंद्रमा नूं देख के कौलार कवियां खेड़दियां हन। माता बारिक देख आनंद त्यों हर जन जीव है जप गोबिंद। जिवें माँ अपने पुत्र नूं देख के आनंदित हुंदी है, इवें हरी दे सेवक जन गोबिंद नाम नूं जप के आनंद नाल जिउंदे हन। सिंह रुचै सद भोजन मास रण देख सूरे चित उलास। जिवें जंगली जानवर हुंदा जिहड़ा शेर, वह मास दे भोजन खाण दी ज़्यादा रुचि रखदा क्योंकि मासाहारी जीव है, जंगली जीव है, पशु है। वह कई इत्थे लाल देखे सिंह जिहड़े हुंदे ने कि वह भोजन मास दा करदे ने। तो थोड़ी दिमाग तो कम लै लिया करो, ये शेर जानवर आ जंगली ते इस करके पशु बिरती हुंदा, कल्ला मास ही खांदा, फिर सारा दिन होर कच्चा मास वह भी मार मार के खाई जांदा जीवां नूं। इहदी किरती इही जी बनाई परमात्मा ने। ये कल्ली पंगती लै के कई फिर इह जे मासाहारी भोजन करदे ने, ते अगली पंगती किधर जानी है। रण देख सूरे चित उलास मैदाने जंग दे विच युद्ध नूं वेख के सूरमे दे चित विच उलास उत्साह हुंदा। ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਮੌਕੇ ਤੇ ਫਿਰ ਜਦੋਂ ਕਿਤੇ ਲੋੜ ਪੈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਜੰਗਾਂ ਯੁੱਧਾਂ ਵਿੱਚ ਦੁਨੀ ਚੰਦ ਵਰਗੇ ਲੰਬੇ ਲੰਬੇ ਕੱਦਾਂ ਵਾਲੇ ਭਜਦੇ ਹੀ ਨਜ਼ਰ ਆਏ। ਫਿਰ ਇਸ ਪ੍ਰਕਾਰ ਮਾਸ ਖਾਣ ਵਾਲਾ ਹਮੇਸ਼ਾ ਆਪਣੇ ਸਰੀਰ ਤੇ ਦੇਖਦਾ, ਡੌਲਿਆਂ ਵੱਲ ਦੇਖੀ ਜਾਊ, ਕਦੇ ਕਿਸੇ ਪਾਸੇ ਦੇਖੀ ਜਾਊ, ਹੁਣ ਮੈਂ ਇੰਨਾ ਤਕੜਾ ਹੋ ਗਿਆ, ਹੁਣ ਮੈਂ ਹੋ ਗਿਆ, ਉਹਦਾ ਮਰਨ ਨੂੰ ਜੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਹੁੰਦਾ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਮਹਾਰਾਜ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਸੂਰਮਾ ਜਿਹੜਾ ਹੁੰਦਾ ਉਹਦੇ ਚਿੱਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਸ ਉਲਾਸ ਤੋਂ ਭਾਵ ਉਤਸ਼ਾਹ ਹੁੰਦਾ। ਕਿਰਪਨ ਕਹੋ ਅਤ ਧਨ ਪਿਆਰ ਹਰ ਜਨ ਕਹੋ ਹਰ ਹਰ ਆਧਾਰ। ਜਿਵੇਂ ਕਿਰਪਨ ਸੂਮ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਧਨ ਹੁੰਦਾ ਉਹਨੂੰ ਧਨ ਆਪਣਾ ਬਹੁਤਾ ਹੀ ਪਿਆਰਾ ਹੁੰਦਾ, ਰਾਤ ਨੂੰ ਉੱਠ ਉੱਠ ਕੇ ਵੀ ਦੇਖਦਾ, ਗਿਣਤੀ ਕਰਦਾ, ਘੱਟ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਗਏ। ਇਵੇਂ ਹਰੀ ਦੇ ਸੇਵਕ ਜਨ ਨੂੰ ਹਰੀ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਹੈ ਅਤੇ ਹਰ ਹਰ ਨਾਮ ਦਾ ਆਧਾਰ ਹੁੰਦਾ, ਆਸਰਾ ਹੁੰਦਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ। ਸਰਬ ਰੰਗ ਇੱਕ ਰੰਗ ਮਾਹੇ ਸਰਬ ਸੁਖਾ ਸੁਖ ਹਰ ਕੈ ਨਾਏ। ਸੋ ਇੱਕ ਅਦੁੱਤੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦੇ ਰੰਗ ਹੁੰਦਾ, ਆਨੰਦ ਵਿੱਚ ਸਾਰੇ ਆਨੰਦ ਨੇ। ਸੋ ਹਰੀ ਨਾਮ ਦੇ ਸੁੱਖ ਵਿੱਚ ਸਾਰੇ ਸੁੱਖ ਨੇ। ਇਹ ਪੰਗਤੀ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਕੋਈ ਰਾਜੀ ਨਹੀਂ, ਜਿੱਥੇ ਆਪਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਦੀ ਗੱਲ ਆ ਜੇ, ਸਵਾਦ ਦੀ ਗੱਲ ਆ ਜੇ, ਉਹਨਾਂ ਪੰਗਤੀਆਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਜੀਵ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫਿਰ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਸਾਰੇ ਖੁਸ਼ ਹੁੰਦੇ ਆ ਵੀ ਇਹ ਖਾਣ ਪੀਣ ਦੀ ਜਿੱਥੇ ਗੱਲ ਆ ਗਈ ਉੱਥੇ ਖੁਸ਼ ਹੈ। ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਜੇ ਕਹੀਏ ਸਰਬ ਰੰਗ ਇੱਕ ਰੰਗ ਮਾਹੇ,
ਸਰਬ ਸੁਖਾ ਸੁਖ ਹਰ ਕੈ ਨਾਂ ਹੈ। ਹਰੀ ਦੇ ਨਾਮ ਚ ਬੜਾ ਸੁਖ ਹੈ। ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਜਪ ਲਓ ਜਿਹੜੇ ਘਾਹ ਖਾਣੇ ਹੋ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਮਾਸ ਖਾਣੇ ਜਿਹੜੇ ਅਸੀਂ ਨਾਮ ਨਹੀਂ ਜਪ ਸਕਦੇ। ਸ਼ੇਰ ਜਦੋਂ ਸ਼ਿਕਾਰ ਖੇਡਦਾ ਉਹ ਖਾ ਕੇ ਜਾਨਵਰ 18 ਘੰਟੇ ਸੌਂਦਾ। ਕਿਉਂ? 18 ਘੰਟੇ ਸੌਂ ਕੇ ਉਹਦਾ ਹਜ਼ਮ ਹੁੰਦਾ ਮਾਸ। ਇਸ ਪ੍ਰਕਾਰ ਬੰਦਾ ਤਾਮਸੀ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਆਲਸੀ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਵਿਕਾਰੀ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਪਸ਼ੂ ਬਿਰਤੀ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਖਾ ਕੇ ਬੰਦਗੀ ਕਰਨ ਨੂੰ ਜੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਉਹਦਾ। ਤਾਂਹੀਓ ਕਹਿੰਦੇ ਪੰਜ ਬਾਣੀਆਂ ਦੀਆਂ 3 ਕਰ ਲਓ, 3 ਦੀਆਂ 2 ਕਰ ਲਓ, ਨਿਤਨੇਮ ਘਟਾ ਲਓ, ਹੋਰ ਘੱਟ ਕਰ ਲਓ, ਹੋਰ ਮਾਸ ਵਧਾਈ ਜਾਓ, ਬਾਣੀ ਘਟਾਈ ਜਾਓ। ਕਹਿੰਦੇ ਇਸ ਪ੍ਰਕਾਰ ਦੁਨੀਆਂ ਨੂੰ ਗਲਤ ਮਾਰਗ 'ਤੇ ਦੇ ਦੇ ਕੇ ਅਖਬਾਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਮੈਗਜ਼ੀਨਾਂ 'ਚ ਇਹ ਖਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਖਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਰਕੇ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆਂ ਵਿਗਾੜਨ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਆ। ਜਿੰਨਿਆਂ ਨੇ ਅੱਜ ਤੱਕ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਸਾਰੇ ਰੱਬ ਦੇ ਪਿਆਰੇ ਬਾਣੀ ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਲੇ ਸੀ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਨਾਮ ਜਪਣ ਵਾਲਿਆਂ ਦੀਆਂ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ, ਮਾਸ ਖਾਣਿਆਂ ਤਾਂ ਕੋਈ ਕੁਰਬਾਨੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ। ਅਤੇ ਸਹਿ ਪ੍ਰਾਪਤ ਇਹੋ ਨਿਧਾਨ, ਨਾਨਕ ਗੁਰ ਜਿਸ ਕਰੇ ਦਾਨ। ਸੋ ਇਹ ਨਿਧਾਨ ਖਜ਼ਾਨਾ ਉਹਨੂੰ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੁੰਦਾ। ਮਹਾਰਾਜ ਕਥਨ ਕਰਦੇ ਆ ਜਿਹਨੂੰ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨਾਮਦਾਨ ਦੇਣਾ ਕਰਦੇ ਹਨ। ਬਸੰਤ ਮਹੱਲਾ ਪੰਜਵਾਂ, ਬਸੰਤ ਰਾਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੰਜਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਮਹਾਰਾਜ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਕੇ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਹਨ, ਇਸ ਬਸੰਤ ਜਿਸ ਪ੍ਰਭ ਕਿਰਪਾਲ, ਇਸ ਬਸੰਤ ਜਿਸ ਗੁਰ ਦਇਆਲ। ਉਹਨੂੰ ਬਸੰਤ ਹੁੰਦਾ ਆਨੰਦ ਹੈ ਸਦਾ ਹੀ, ਜਿਹਦੇ ਉੱਤੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਕਿਰਪਾਲੂ ਹੈ। ਉਹਨੂੰ ਸਦਾ ਹੀ ਆਨੰਦ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਉੱਤੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦਿਆਲੂ ਹਨ। ਸਦਾ ਦੀਵਾਲੀ ਸਾਧੀ, ਅੱਠੇ ਪਹਿਰ ਬਸੰਤ। ਅੱਠੇ ਪਹਿਰ ਬਸੰਤ ਦਾ ਭਾਵ ਆਨੰਦ ਬਣਿਆ ਨੇ। ਦੀਵਾਲੀ 'ਤੇ ਲੋਕ ਮਠਿਆਈਆਂ ਲਿਆਉਂਦੇ ਆ, ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਕਰਦੇ ਆ। ਮਹਾਂਪੁਰਖ ਨੂੰ ਸਦਾ ਹੀ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨਾਮ ਦੀਆਂ। ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ, ਸੁਣਿਆ ਦੁਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ। ਮੰਗਲ ਤਿਸ ਕੈ ਜਿਸ ਏਕ ਨਾਮ, ਤਿਸ ਸਦ ਬਸੰਤ ਜਿਸ ਹਿਰਦੈ ਨਾਮ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਉਹਦੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਸਦਾ ਹੀ ਮੰਗਲ ਹੈ, ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਹੈ। ਜਿਹਨੂੰ ਇੱਕ ਨਾਮ ਜਪਣ ਦਾ ਕੰਮ ਹੈ, ਏਕਤਾ ਦਾ ਕੰਮ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਸਦਾ ਹੀ ਆਨੰਦ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਹਿਰਦੇ 'ਚ ਨਾਮ ਸਿਮਨ ਬਸੰਤ ਤੋਂ ਭਾਵ ਵੱਸਦਾ। ਗ੍ਰਹਿ ਤਾ ਕੇ ਬਸੰਤ ਗਨੀ, ਜਾ ਕੇ ਕੀਰਤਨ ਹਰ ਧੁਨੀ ਰਹਾਓ। ਉਹਦੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਬਸੰਤ ਗਨੀ ਤੋਂ ਭਾਵ ਆਨੰਦ ਹੀ ਗਿਣੀਦਾ, ਵਿਚਾਰੀਦਾ, ਜਾਂ ਆਨੰਦ ਉਹਦੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗਿਣਿਆ ਜਾਂਦਾ। ਕਿਹਦੇ ਜੀ? ਜਿਹਦੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਹਰੀ ਦੇ ਕੀਰਤਨ ਦੀ ਧੁਨੀ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। ਰਹਾਓ ਵਿਸ਼ਰਾਮ ਦੇ ਕੇ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਹਨ, ਪ੍ਰੀਤ ਪਾਰ ਬ੍ਰਹਮ ਮੌਲ ਮਨਾ, ਗਿਆਨ ਕਮਾਈ ਹੈ ਪੂਛ ਜਨਾ। ਪਾਰ ਬ੍ਰਹਮ ਦੀ ਪ੍ਰੀਤੀ ਕਰਕੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਮਨ ਮੌਲ ਹੁੰਦਾ ਖਿੜਿਆ, ਉਹਨਾਂ ਸੰਤ ਜਨਾਂ ਪਾਸੋਂ ਪੁੱਛ ਕੇ ਗਿਆਨ ਨੂੰ ਕਮਾਉਣਾ ਕਰੀਏ, ਗਿਆਨ ਦੀ ਪ੍ਰਾਪਤੀ ਦੇ ਸਾਧਨਾਂ ਨੂੰ ਕਰੀਏ। ਸੋ ਤਪਸੀ ਜਿਸ ਸਾਧ ਸੰਗ, ਸਾਧ ਧਿਆਨੀ ਜਿਸ ਗੁਰਹਿ ਰੰਗ। ਉਹ ਅਸਲ ਤਪਸਵੀ ਹੈ ਜਿਹਨੂੰ ਸੰਤਾਂ ਦਾ ਸੰਗ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੈ। ਉਹ ਸਦਾ ਹੀ ਧਿਆਨ ਵਿੱਚ ਜੁੜਨ ਵਾਲਾ ਧਿਆਨੀ ਹੈ, ਜਿਹਨੂੰ ਗੁਰਾਂ ਦਾ ਰੰਗ ਭਾਵ ਪ੍ਰੇਮ ਹੈ। ਸੇ ਨਿਰਭਉ ਜਿਨ ਭਉ ਪਿਆ, ਸੋ ਸੁਖੀ ਆ ਜਿਸ ਭ੍ਰਮ ਗਿਆ। ਉਹ ਜੀਵ ਨਿਰਭਉ ਹੈ ਜਿਹਨੂੰ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦਾ ਭਉ ਭਾਵ ਡਰ ਪਿਆ। ਸੋ ਉਹ ਜੀਵ ਸਦਾ ਸੁਖੀ ਆ ਜਿਹਦਾ ਭਰਮ ਦੂਰ ਹੋ ਗਿਆ। ਸੋ ਇਕਾਂਤੀ ਜਿਸ ਰਿਦਾ ਥਾਂ, ਸੋਈ ਨਿਹਚਲ ਸਾਚ ਠਾਏ। ਉਹ ਜੀਵ ਇਕਾਂਤੀ ਆ ਜਿਹਦਾ ਹਿਰਦਾ ਥਾਂ ਹੁੰਦਾ, ਸਥਿਤ ਹੋ ਗਿਆ, ਅਡੋਲ ਰਹਿੰਦਾ, ਅਤੇ ਉਹੀ ਪੁਰਸ਼ ਸੱਚੇ ਸਰੂਪ ਥਾਂ 'ਤੇ ਅਚਲ ਰਹਿੰਦਾ। ਸੋ ਉਹੀ ਪੁਰਸ਼ ਚੱਲ ਹੈ ਜਿਹਨੂੰ ਸੱਚਾ ਸਰੂਪ ਥਾਂ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋਇਆ। ਏਕਾ ਖੋਜੈ ਏਕ ਪ੍ਰੀਤ, ਦਰਸ਼ਨ ਪਰਸਨ ਹੀਤ ਚੀਤ। ਜਿਹਦੇ ਅੰਦਰ ਇੱਕ ਦੀ ਪ੍ਰੀਤੀ ਹੈ, ਉਹ ਇੱਕ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੂੰ ਖੋਜਿਆ ਤੋਂ ਭਾਵ ਲੱਭਦਾ। ਜਿਹਦੇ ਚਿੱਤ ਵਿੱਚ ਹੀਤ ਭਾਵ ਪ੍ਰੇਮ ਹੈ, ਉਹ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਪਰਸਨ ਕਰਦਾ। ਸੋ ਪ੍ਰੀਤੀ ਪੂਰਵਕ ਜੋ ਇੱਕੋ ਇੱਕ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੂੰ ਖੋਜਦਾ, ਉਹ ਚਿੱਤ ਦੇ ਹੀਤ ਭਾਵ ਪ੍ਰੇਮ ਕਰਕੇ ਪ੍ਰਭੂ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਪਰਸਨ ਕਰਦਾ। ਦਰਸ਼ਨ ਪਰਸਿਆ ਗੁਰੂ ਕਾ ਜਨਮ ਮਰਨ ਦੁੱਖ ਜਾਏ। ਹਰ ਰੰਗ ਰੰਗਾ ਸਹਿਜ ਮਾਣ, ਨਾਨਕ ਦਾਸ ਤਿਸ ਜਨ ਕੁਰਬਾਨ। ਜੋ ਸੰਸਾਰਕ ਰੰਗਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਸਹਿਜੇ ਹਰੀ ਦੇ ਰੰਗ ਹੁੰਦਾ ਆਨੰਦ ਨੂੰ ਭੋਗਦਾ ਹੈ। ਮਹਾਰਾਜ ਕਥਨ ਕਰਦੇ, ਉਸ ਗੁਰਮੁਖ ਜਨ ਤੋਂ ਮੈਂ ਦਾਸ ਸਦਾ ਹੀ ਬਲਿਹਾਰ ਜਾਂਦਾ।
बसंत महला पंजवा 1181 अंक ते फरमाउंदे हन बसंत राग दे विच जी प्राण तुम पिंड दीन मुगध सुंदर धार जोत कीन। सो बचन फरमाउंदे आ इह वाहिगुरु तुसी आप ही जीवां दे पिंड भाव शरीरां नूं इन्हां च प्राण पाते ने, हिलण जुलण वाली शक्ति देती है। तुसां ने आप ही जीवां नूं पिंड दे जिहड़ी हुंदी है देही ते प्राण दित्ते है। अपनी जोत चेतन सत्ता धार के मूर्खां नूं चतर ते कोझां नूं सुंदर कीता है। सब जाचक प्रभ तुम दयाल नाम जपत होवत निहाल। हे वाहिगुरु सारे जीव तेरे दर दे जाचक मंगते हैं, पर तुसी दयालु सुभाव वाले हो, तेरा नाम जपण वाले निहाल हुंदा दुखां तो रहत होए हन। मेरे प्रीतम कारण करण जोग आओ पावो तुम ते सगल थोक रहाओ। ये सारिया कारणा दे करने जोग मेरे प्रीतम प्रभु आओ तो भाव हुंदा मैं आप जी दे पासों ही सारिया थोक पदार्थां नूं प्राप्त करदा हाँ जी। विश्राम दे के फरमाउंदे हन नाम जपत होवत उधार, नाम जपत सुख सहज सार। आप जी का नाम जपदियां संसार समुद्र तो तरना हुंदा, आप जी का नाम जपदियां ही सहजे सार भाव श्रेष्ठ सुख मिलता। नाम जपत पत सोभा होए, नाम जपत बिघन माही कोए। आप जी का नाम जपदियां इस लोक विच पत इज्जत ते परलोक विच सोभा हुंदी है। आप जी का नाम जपदियां कोई बिघन नहीं लगता जी। जा कारण एह दुर्लभ देह सो बोल मेरे प्रभु देह। जिस नाम जपण दे कारण हुंदा वास्ते ए दुर्लभ मनुखा देही आपने बख्शिश कीती है, ए मेरे वाहिगुरु ओही नाम जपण दे बोल मैनू देना करो जी। साध संगत मैं एहो विश्राम सदा हृदय जपी प्रभ तेरो नाम। सो ए विश्राम हुंदा है, सो सुख सत्संगत दे विच है, भाव एह विश्राम दा अर्थ है सुख। यह सुख सत्संगत दे विच है, इसलिए हे प्रभु मैं सदा ही आप दा नाम जपदा हाँ जी। तुझ बिन दूजा कोए नाहे, सब तेरो खेल तुझ मह समाहे। आप जी तो बिना होर कोई दूजा नहीं है, सारा जगत तेरा अपना खेल है, अंत नूं तेरे विच ही समा जाएगा। ज्यों भावै त्यों राख ले, सुख नानक पूरा गुर मिले। जिवें आप जी नूं भावे उवें रख लैणा करो। हे महाराज कथन करदे ने कि पूरा गुरु मिले तां सुख जीव नूं फिर प्राप्त हुंदा है, अकाल पुरख दी कृपा हुंदी जीव दे उत्ते जे पूरा गुरु मिले तां। बसंत महला पंजवा प्रभ प्रीतम मेरा संग राय, जिसै देख हों जीवां माए। मेरा प्रीतम प्रभु राजा वाहिगुरु मेरे नाल अंग संग है हमेशा। ये माए तो भाव भाई जिन्हों वेख के मैं जिउंदा हाँ, ये मेरे अंग संग रहण वाले प्रभु प्रीतम राय तो भाव प्रकाश रूप मायापति जिस आप जी नूं देख के मैं जिउंदा हाँ जी। जाकै सिमरन दुख न होए, कर दया मिलाव हो तिसह मोहे। सो जिस आप जी ने सिमरन कीतिया कोई दुख नहीं हुंदा, दया दृष्टि करके तिसह भाव अपने नाल मैनू मिला लो जी। मेरे प्रीतम प्राण आधार मन, जियो प्राण सब तेरो धन रहाओ। ये मेरे प्राणा दे प्रीतम आप ही मेरे मन दा आसरा रूप हो जी। जी प्राण ते सारा धन तेरा ही दिता होया महाराज जी। विश्राम दे के फरमाउंदे हन जा कौ खोजै सुर नर देव, मुन जन सेख न लह भेव। जिस परमात्मा नूं सुर नर ते देवते खोजदे हन, बड़े बड़े मुनि जन ते शेष नाग आदिक जिहदे भेद नूं नहीं लै सकदे। जा की गत मित कही न जाए, घट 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 रहिआ समाए। जिहदी गति दी ते मित हुंदी मर्यादा, जिहदी प्राप्ति दी मर्यादा नहीं कही जांदी, जिहदी गति ते मित मर्यादा कही नहीं जांदी, चारे खाणियां दे घटां विच समा रहा जो। जाके भगत आनंद मै,
जाके भगत कौ नाही खै। तो जिस परमात्मा दे भगत आनंद मैं हुंदा स्वरूप, सो आनंद स्वरूप हन, मैं नहीं बोलना इत्थे, जाके भगत आनंद मैं। जिस परमात्मा दे भगत नूं कोई खै हुंदा नाश नहीं कर सकदा। जाके भगत कौ नाही पै, जाके भगत कौ सदा जय। जिस परमात्मा दे भगत नूं किसे दा भय भाव डर नहीं, जिस परमात्मा दे भगत नूं सदा ही जय जयकार हुंदी है, उन्हों सदा ही जय भाव सदा ही नमस्कार है। वह भगत नूं कौन उपमा तेरी कही जाए, सुखदाता प्रभ रहे हो समाए। हे वाहिगुरु, तेरी केड़ी उपमा कही जा सकती है, हे सुखदाते वाहिगुरु तू सारिया में समा रहा है। नानक जाचै एक दान, कर कृपा मोहे देहो नाम। महाराज कथन करदे आ, मैं एक दान मंगदा, आप कृपा दृष्टि करके मैनू वो नाम दान देना करो जी। बसंत महला पंजवा, बसंत राग दे पंजवें पातशाह बख्शिश करदे हन अगे। मिल पाणी ज्यों हरे बूट, साध संगत त्यों हों मैं छूट। महाराज जी पावन बचन फरमाउंदे हन, जिवें पाणी दे मिलिया सारे बूटे हरे हुंदे ने, इवें भाई सतसंगत दे मिलिया होमै तो छुट जाईदा। संगत विच जाके होमै घट जांदी बंदे दी, क्योंकि महाराज जिवें बचन कीता है, सो होय इकत्तर मिलो मेरे भाई, दुबधा दूर करो लिव लाए, हर नामै के हो जोड़ी, गुरमुख बैसो सफा विछाए। एक बराबर सारी विछाई हुंदी है, सारे इको थां बह के कीर्तन दा आनंद, कथा दा आनंद, बाणी दा आनंद माणदे हन। इस करके साध संगत दे जाके तप्पड़ ते बह के सारे कट्ठे प्रशादा छकदे हन। जिहड़े अपने मन दे च माण हुंदा बड़ा कि मैं पता नहीं किन्ना भजनीक है, उत्थे अगे तो अगे बहुत भजन बंदगी वाले मिल जाते ने, फिर अपना माण टुट जाता। एवें आकड़िया फिरदा जिवें तड़के आउणा उठ के चार बजे, ये नहीं पता इतने 3 बजे 2 बजे 12:15 बजे ही आने वाले बैठे है। ये कहिंदा सी मैं इन्ना पाठ करना, उहदे नाल तां किते ज़्यादा मिल गए। दानी कहिंदा सी मैं बड़ा दानी है, दानी परे तो परे मिल गए। सो इस करके फिर अवस्था दे विच एक दूजे चढ़ंदियां, कौन जाने मेरा नाम जीओ, इहो संगत जाके फिर मान टुट जाता। जैसी दासे धीर मीर, तैसे उदाहरण गुर है पीर। सो इस प्रकार जिवें दासे हुंदा दास, गुलाम हुंदा, गुलाम नूं मीर हुंदा बादशाह दी धीरजता दित्ती हुंदी है। सो उस तरह गुरु साहब जी जन्म मरण दी जिहड़ी पीर हुंदी, पीड़ा तों उदाहरण पा बचाउण वाले हन। तुम दाते प्रभ देन हार, निमख निमख तिस नमस्कार रहाओ। ये देण वाले वाहिगुरु तुसीं दाते हो, सो तिस हुंदा उस करके मैं तुहानूं निमख निमख काल नमस्कार करदा हाँ जी। रहाओ विश्राम दे के फरमाउंदे हन, जिसै प्राप्त साध संग, तिस जन लागा पार ब्रह्म रंग। जिस जीव नूं संतां दे संग प्राप्त हुंदा, महापुरखां दी संगत मिल जांदी है, ओह पुरश दा पार ब्रह्म नाल रंग हुंदा, प्रेम लगदा। ते बंधन ते भय मुक्त, भगत अराध है जोग जुगत। ओ पुरश संसारक बंधना तो मुक्त भाव छुटे हन, जो भगती योग विच जुगत जुड़ के प्रभु नूं अराधदे ने। क्योंकि महापुरखां दे नाल मिल के जिन्हें देखिया ही नहीं, जिहड़े मिलदे इह जे राजसी बंदियां नूं जाके है, राजसी बंदे उहनूं पुठियां गल्लां सिखा दिंदे ने। सो इस करके होर तामसियां कोल जांदा उह तमो गुणी सिखा दिंदे, खाणे पीणे सिखा दिंदे ने। सतो गुणियां कोल बह के राजी नहीं, क्योंकि उहदी आपदी जिहड़ी अंदरली प्रवृत्ति है, सो उहनूं उहने उस पासे नूं लाया होया, खाणा पीणा सोहणा लगदा, तमो गुणी रजो गुणी निंदिया करने सिखा दिंदे, उल्ट बोलना सिखा दिंदे, जिंदाबाद मुरदाबाद फस गया जाके। इस करके वह जिन्हें महापुरख की संगत की नहीं, उहनूं संगत का असल च पता ही नहीं हुंदा। जदों किते अकाल पुरख की कृपा नाल संगत विच गया जाके बैठा, फिर पछताया भी मैं कहनूं वह पासे जाना सी, तां पुठे राह ही लाता मैनूं उहनां ने। पर वह भागां वाला ही आउंदा जिहड़ा माड़े पासे नूं छड्ड के किसी महापुरख की संगत करता है। नेत्र संतोखे दर्श पेख, रसना गाए गुण अनेक। दर्शन देख के अखां नूं संतोख होया, अते अनेक सरूप प्रभु दे गुण गा के रसना नूं संतोख होया। तृष्णा बूझी गुरप्रसाद,
मन आगाना हर रस है सुआद। गुरां दी कृपा करके पदार्थां दी तृष्णा बुझ गई मन चो, हरी नाम रस दे सुआद करके मन आगाना रज गया। क्योंकि रजे हुए नाल मिलिए तां रज आ जांदा है, संतोखी दे दर्शन करिए संतोख आ जांदा है, बंदगी वाले कोल बैठिए बंदगी करन लग जाईदा है। सो जेड़ा गंभीर मत्ती कोल बह के मत्ती गंभीर हो जाती है, चंचल बिरती कोल बैठांगे वह चंचल कर देंगे ने। इस करके जिहड़े आ हुण राजसी लोगों का प्रभाव होण करके वह लोगों को कहिंदे संतां कोल ना जायो किते, भी चंगे ना बन जाण किते। जे महापुरखां कोल जाओगे चंगे बनोगे वधिया, पर वह कहिंदे फिर साडे हत्थों निकल जाणगे लोग, इस करके वह माड़े पासे ला के उन्होंने माड़ा ही रस्ता दिखाई जाते हैं। सेवक लागो चरण सेव, आदि पुरख अपरंपर देव। ये आदि पुरख अपरंपर परमात्म देव, मैं आप जी ने सेवकों के चरणों की सेवा में लग्या हाँ जी। सगले उदाहरण तेरो नाम, नानक पायो एहो निदान। तेरा नाम ही सबनों तारन वाला है, महाराज कथन कर दिया है। मैं तो यह नाम रूप खजाना प्राप्त किया जी।